अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद सलीम हैदराबाद से। और आज जो है शहबाज अहमद ख़ान जो हैदराबाद के हैं, आज फिर से जो है मेरे ऊपर एलिगेशंस लगाए। और कई सारे जो है बातें बोले, मुझे दलाल बोले और कई चीज़ें बोले। वो चीज़ मैं बताऊंगा आपको। और ये चीज़ तो जो है मैं जब से कंपनी के सपोर्ट में ठहरा हुआ हूँ और आपा के सपोर्ट में ठहरा हूँ, तब से ये मुझे जो है कई सारे अलग अलग एलिगेशंस लगाए। कभी मेरी दाढ़ी पे जो है सवाल उठाए कि छिदरी छिदरी दाढ़ी है बोले, कभी मुझे जो है दलाल बोले, कभी जो है कुछ एमई डीएस से बोले। ये खुद नहीं, एक शहबा ये क्या बोलते हैं, मीरा रोड का जो वाई सईद है, उसने भी जो है एक लिस्ट जारी करे थे जिसमें जो है अक्सापा और मुझे एमई बताए थे तकरीबन 4 या 5 महीने पहले। तो पहले तो एक ऑडियो सुन लीजिए आप। मैं हर चीज़ का जो है सही सही से पूरा सिस्टमेटिकली जवाब देता चलता हूँ। और आज जो है मेरे 4 बच्चे, यानी कि 3 बेटियाँ, एक बेटा मेरे साथ में है। पहले मैं इंट्रोड्यूस करा देता हूँ मैं। पहले जो है मेरा बेटा मोहम्मद हसन। आप नाम बोलो बेटे। मोहम्मद हसन सलीम। सेकंड जो है मेरी सेकंड बेटी, बोलो जी तुम्हारा नाम। ज़ैनब फातिमा। उसके बाद जो है रहमत फातिमा, बोलो बेटे नाम। रहमत फातिमा। उसके बाद जो है मेरी लास्ट बेटी आयशा फातिमा, सबसे छोटे। आयशा फातिमा। तो इन लोगों के नाम भी सुन लीजिए। और ये मेरे 4 बच्चे हैं और 3 बेटियां, एक बेटे हैं, एक बेटा है मेरा। तो अभी नेक्स्ट जो है एक ऑडियो सुन लीजिए आप पहले। ये आईफोन सलीम की जो बोलना नहीं चाहिए, लेकिन घर में से एक लड़की, ये नौहरा शेख के इसमें जो मदरसा है, और नौहरा शेख का भी नहीं है, वो भी इन्वेस्टर्स का ही है, लेकिन वो जो मदरसा है उसमें इनकी घर की जो लड़की है वो पढ़ती है। तो अगर इनको नहीं भी मिला, ये कंप्लेन नहीं करेंगे, क्योंकि इनको नहीं भी मिला तो एक लड़की के बदले 4 लड़कियां वहां पे डाल देंगे और जिंदगी भर वहां पे पढ़ाई करवा देंगे, तो वसूल हो जाएगा। आईफोन सलीम, बाबू साबिर खान, मुतियुर रहमान, ये तीनों का यही हिसाब किताब है कि तीनों के बच्चियां जो है, ये आईफोन सलीम की जो बोलना नहीं चाहिए, लेकिन घर में से एक लड़की, ये नौहरा शेख के इसमें जो मदरसा है, और नौहरा शेख का भी नहीं है, वो भी इन्वेस्टर्स का ही है, लेकिन वो जो मदरसा है उसमें इनकी घर की जो लड़की है वो पढ़ती है। तो अगर इनको नहीं भी मिला, ये कंप्लेन नहीं करेंगे, क्योंकि इनको नहीं भी मिला तो एक लड़की के बदले 4 लड़कियां वहां पे डाल देंगे और जिंदगी भर वहां पे पढ़ाई करवा देंगे, तो वसूल हो जाएगा। आईफोन सलीम। तो ये सुन लिए आप। ये हमारे हीरा विक्टिम एसोसिएशन के महाराष्ट्र के सदर वाई सईद है, जिसको अक्सर जो है दूसरे नामों से भी जानते हैं हीरा फैमिली में। बहरहाल मुझे नामों से क्या करने अपने को। तो पहले तो मैं, मेरा बेटा जो है मोहम्मद हसन। बेटे आप कौन से स्कूल में जाते हैं? नूर हाई स्कूल। आप? नूर हाई स्कूल। तुम कौन से स्कूल में जाते हैं रहमान? नूर हाई स्कूल। तुम ऐशा बोलो, कौन से स्कूल में जाते हैं? नूर हाई स्कूल। बेटे आप लोग कभी तिरुपति गए थे? नहीं। जो मैडम का जो मदरसा है? नहीं। नहीं गए ना। और कभी आपा को देखे, नोहरा शेख आपा को देखे? नहीं। नहीं देखे ना। तो ये देख लीजिए आप, ये लास्ट ईयर का रिपोर्ट कार्ड है इन लोगों का। ये जो है आयशा फातिमा सबसे छोटे वालों का है। और ये जो है ज़ैनब फातिमा जो मेरी बड़ी बेटी है उनका है। और ये मोहम्मद हसन जो मेरा बेटा है। और ये है रहमत फातिमा जो मेरी मझली बेटी है। तो ये लास्ट ईयर के रिपोर्ट कार्ड्स बता रहा हूँ मैं। और ये साल भी ये लोग यही स्कूल में है। तो लास्ट ईयर का रिपोर्ट कार्ड इसलिए बताया मैं कि इन लोगों को मालूम होना चाहिए, नहीं तो फिर ये नया एलिगेशन लगाएंगे कि ये साल जो है चेंज कर दिए होंगे बोल के। तो ये चीज़ हो गई क्लियर। तो मैं अभी नेक्स्ट जो है आपको और वीडियोस बताऊंगा। शहबाज जो एलिगेशंस लगाया मेरे पे वो भी चीज़ बताऊंगा, ठीक है? तो आपको मैं बताऊंगा। मुतियुर रहमान, नबी अवती, राजेश मिश्रा, मंसूर, सलीम, अक्सा, इमरान,
ये लोग चाहते हैं कि पूना एसोसिएशन के 40,000 अफराद से भी इनको मुश्तैल कर कंप्लेंट करवा दिया जाए। अच्छा, तो मिस्टर शहबाज, तो आप हमारे पे ये एलिगेशंस लगा रहे कि जो है हम यानी कि कंप्लेंट्स कराने की आप कोशिश कर रहे पूना एसोसिएशन के जितने लोग हैं उनसे। वाह रे वाह, वाह रे दुनिया, क्या जो इल्ज़ाम इल्ज़ाम पे इल्ज़ाम लगा रहे आप। इंशाल्लाह ये तो आखिरत में पकड़ूंगा मैं इंशाल्लाह आपको। तो हम कंप्लेंट्स करा रहे, और जो एलिगेशंस जो ऑन मीडिया आपने कहा था कि जो है जैसे ही नौहरा शेख को एक बेल मिलेगी हम और एक एफआईआर करेंगे, जैसे ही नौहरा शेख को एक बेल मिलेगी हम और एक एफआईआर करेंगे। तो ये तमाशा कौन कर रहे दुनिया को मालूम है। और आप जो है अब जो फरिश्ता बनने की कोशिश कर रहे, ये नाटक मत करिए आप, ठीक है। और एक चीज़ सुन लो, आएंगे तो इन लोगों का मुंह तोड़ जवाब देंगे। कितने लोग हैं ये दलाल, कितने लोग हैं? दिल्ली का मुतीउर रहमान, कोकन का मंसूर चाचा, आजमगढ़ का राजेश मिश्रा, मीरा रोड का नबी अवती, राजेश मिश्रा, वो अक्सा आपा और आपके आईफोन सलीम, इस तरह के 20 दलालों का मुकाबला करने के लिए अगर पूना मेंबर्स एसोसिएशन के 40,000 इन्वेस्टर सामने आ जाएंगे तो इन लोगों को बहा दिया जाएगा। और हीरा विक्टिम एसोसिएशन के 10,000 लोगों। अच्छा ठीक है, हम लोग दलाल है, ठीक है, हम लोग दलाल है बोल रहे ना आप। ये तो इंशाल्लाह वक्त आने पर मालूम हो जाएगा हम दलाल है या नहीं। तो फिर सच्चे एक मुसलमान है जो एक मुसलमान औरत को जो तकालीफ हो रहे, जो अजियतें दी जा रही, अजियत मल्टीपल एफआईआर्स कराकर, और जो उनको जो है यहाँ से वहाँ पीसी के लिए जो है पुलिस कस्टडी जो यानी कि दी जा रही, तो उस चीज़ को हम जो है हम बर्दाश्त नहीं कर पाए। हमको जो है मुसलमान के ऊपर जो जुल्म हो रहा, वो चीज़ के लिए हम हक़ की आवाज़ आगे बुलंद करें। और अक्सा आपा के ऊपर भी जो है ये जो वाई सईद है उसने तो कहा था कि जो है अक्सा आपा के घर में मीटिंग हुई और शहबाज को मारने की साजिश रची गई वहाँ पर बोल के। तो अक्सा आपा जो है कुरान को जो है हाथ में लेके कसम खाए थे, और अल्लाह की कसम खाकर जो है उस चीज़ का क्लैरिफिकेशन करे बाद ये जो वाई सईद है उसने दूसरे दिन जो है ये कहा था कि जो है अक्सा आपा के घर पे नहीं हुई, अक्सा आपा के घर के आसपास हुई। तो पहले बोल दो, उसके बाद जो है फिर माफ़ी चाह लो, समझे। जो दिल में आया बोलते जाओ, तुम लोग सिर्फ तोहमतें लगाओ। जिस तरीके से आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पे जो तोहमतें लगाए थे, वैसे जो है वैसे लोग हैं तुम लोग। तो आप लोग जो है बस औरतों पे आदमियों पे जो भी चीज़ है तोहमतें लगाते जाओ। बहरहाल जो भी चीज़ है अल्लाह ताला हर चीज़ को देखते हैं। अल्लाह ताला जो है अर्श से आसमान से जो है ज़मीन पर काले जंगल में, काले पहाड़ पे, काले पत्थर पे, काले चूंटी जो चलती उसका हाल जानने वाले हैं हम। तो बहरहाल अल्लाह ताला जो है हमको उम्मत मोहम्मदिया बनाए हैं, तो इसका जो है अल्लाह ताला को हर चीज़ का जो है इल्म है। और हमको जो है इंशाल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि अल्लाह ताला हम सब के साथ इंसाफ करेंगे दुनिया और आखिरत में। और एक चीज़ दूसरा सुन लीजिए, और इन दलालों को मुंह तोड़ जवाब दें जो हिंदुत्व हुकूमतों के हाथ में खेलकर इसको सबोताज कर आपके इन्वेस्टमेंट को डुबाने के लिए झूठी अफवाहें फैला रहे हैं। कभी भी जाओ यही बोलते 8 दिन ठहरिए आपका पैसा आ जा रहा है, 8 दिन ठहरिए नौहरा शेख बाहर आ जा रही है, 8 दिन ठहरिए उनकी बेल हो जा रही है। लेकिन किसी ने अच्छा तो हिंदुत्व क़ुव्वतें जो है आपा को जो है अरेस्ट कराए और मल्टीपल एफआईआर्स कराए, ठीक है। हिंदुत्व क़ुव्वतें हैं, और आप कौन सी क़ुव्वत है ज़रा ये भी ज़रा बता दीजिए। आप हिंदुत्व क़ुव्वत है या फिर मुसलमान क़ुव्वत है जो हीरा विक्टिम एसोसिएशन बनाकर जो है लोगों को गुमराह करे और लोगों को मल्टीपल एफआईआर्स कराए, ठीक है। आप जो बोल दीजिए ये चीज़ के बारे में, और ये भी सुन लीजिए। इन लोगों को एक्सपोज करें। कभी साबिर बाबू खान कार ले लेता, कभी मुतीउर रहमान सोना ले लेता, कभी नबी अवती दल्लाली ले लेता, कभी राजेश मिश्रा अपनी चीजें ले लेता, फिल्म का टिकट ले लेता, कभी आईफोन सलीम दुकान का फर्नीचर बना लेता, और फौरी खत्म खाने पे आगे आ जाते कि शहबाज खान झूठ बोला। आओ खत्म खा के बोलो नौहरा शेख 8 दिन 1 महीने के अंदर बाहर आ जाएगी।
कसम खा के बोलो कि तमाम इन्वेस्टर्स का पैसा महफूज है और हम इसकी जमानत लेते हैं, और तमाम लोग खामोश बैठ जाइए, हीरा पुना एसोसिएशन या हीरा विक्टिम एसोसिएशन के साथ न दें और आपका पैसा आ जाएगा। अगर नहीं आएगा तो अल्लाह हमारी आल औलाद को बर्बाद कर दे। इस बात की कसम खा लो। अगर कोई ये कसम नहीं खाता है या आपको चेक नहीं देता है, इन लोगों की तो सुन लिए आप लोग इनके हरकतें। ये बोल रहे हैं कि जो है मेरे दुकान का फर्नीचर बना है, यानी कि इनको देखो कैसे झूठ को फैला रहे हैं। ये जो है झूठ को कैसा इनकी इनकी जबान पे कितनी झूठ है। अल्लाह रहम करे, अल्लाह जो है इनको हिदायत दे, वरना जो है अल्लाह ताला इनको इनके अंजाम तक पहुंचा दे। बस यही कहता हूँ मैं। और एक चीज़ ये बोलते हैं कि जो है हम ये बोल रहे कि जो है 8 दिन में नोहेरा शेख आ जाएंगी और मौली थॉमस की बेल हो गई, ये हो गई। भाई हम लोग कभी भी राइट पाथ पे जो है सही अपडेट देते हैं, जो चीज़ है वो चीज़ बताते हैं, समझे। कोर्ट की अपडेट देते हैं ताकि लोगों को इत्मीनान से जो है चैन की नींद वो सो सके। हम सिर्फ अपडेट देते हैं लोगों को, समझे। तो कभी हम लोग ये नहीं बोले कि जो है आपा जो है इतने दिन में बाहर आएंगे, इतने दिन में जो है आपा जो है ऐसा कर देंगे वैसा कर देंगे। हम सिर्फ यही बोलते हैं कि आपा इंशाल्लाह ज़रूर बाहर आएंगे। और कसम खाने की बात बोल रहे तुम, शहबाज कसम खाने की बात कर रहे। जब तुमने कहा था कि जो है मेरे ऊपर एलिगेशन लगाए थे, तब जो है मैंने कसम खाकर, अल्लाह की कसम खाकर जब कहा था, तो तुमने क्या कहा था कि जो है सलीम बहुत होशियारी से, आईफोन सलीम बहुत होशियारी से कसम खाया कि जो है पैसा खाने की चीज़ थोड़ी रहती। तो मैं क्या बोलना था, कभी मैं चावल नहीं खाया, गोश्त नहीं खाया, मिठा नहीं खाया, कभी कपड़ा नहीं पहना, ऐसा बोलना था। समझदार इंसान के लिए इशारा काफ़ी है शहबाज। तुम समझदार इंसान नहीं है, तुम जो है एक बेवकूफ़ इंसान के जो है अपना एग्जाम्पल पेश करे कि पैसा मैं नहीं खाया बोले तो हर चीज़ काउंट हो जाती उसमें, समझे। मैं एक मेहनत करके जीने वाला इंसान हूँ। कभी मैंने जो है ये चीज़ नहीं बोल, ये चीज़ जो है हीरा ग्रुप के जो है जो दलाली कर कर ये कर कर जो है पैसा नहीं खाया बोल के जो है कसम खाई थी मैंने, समझे। कभी भी मैं मेहनत की खाने वाला इंसान हूँ। मैं कभी किसी की प्रॉपर्टीज़ पे, कभी किसी के जो है गलत जो है कोई औरत को जो है बेइज्जत करने वाला इंसान नहीं हूँ मैं। आप जो है बड़ी तमीज़ तहजीब की बात कर रहे हैं आजकल। वो जब कहाँ गई थी तुम्हारी तमीज़ तहजीब, जो जब नोहेरा शेख को जो है सरेआम बेइज्जत कर रहे थे आप, सरेआम उसको जो है उसके नाइटियों पे सवाल उठा रहे थे। कहाँ गई थी जब, कहाँ गई थी इंसानियत जब? शर्म करो शहबाज, शर्म करो ज़रा। इंसानियत दिखाओ। उम्मत मोहम्मदिया है हम, और अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के खौल्स बताते तुम। अली रजी अल्लाह ताला अन्हु क्या ऐसा बताए थे किसी जो है औरत को बेइज्जत करो? कभी बताए थे ऐसा? सोचो समझो, इंसान बनो। 4 दिन की जिंदगी है, पानी का बुलबुला है ये ज़िंदगी। आखिरत की ज़िंदगी की फ़िक्र करो। और आज मैं बोलता हूँ, सुनो मेरी बात सुनो। कसम तो बहुत दूर की बात है, ये सुन लो। मैं आज सौदा करता हूँ तुम्हारे से, आज सौदा करता हूँ शहबाज। अगर मैंने कसम खाई है तो जो है मेरे अमाल, मैंने अगर पैसा खाया है, मैंने अगर पैसा खाया है, ये सब जो भी करता हूँ मैं, सोशल सर्विस जो भी अपडेट्स के लिए और लोगों को तसल्ली के जो वीडियोस बनाता हूँ मैं, इसके लिए जो मैं पैसा खा रहा हूँ, पैसा खाकर अगर काम कर रहा हूँ ना, तो मेरे अमल तुम्हारे, ठीक है, मेरे अमल तुम्हारे। अगर मैं नहीं खाया ना, तुम्हारे पूरे अमल मेरे, समझ गए ना। ये सौदा है मेरा। और एक चीज़ ये बता दो कि जो है, जो तुम कसम की बात करते कि कसम खा लो कि नोहेरा शेख आप बाहर आकर पैसा दे देंगी, तो हमको कसम खाने की क्या ज़रूरत है शहबाज? तुमको बोलो बंजारा की हेड ऑफिस की वैल्यू बता दो, तुम कभी सही वैल्यू बता दो, और हेड ऑफिस की वैल्यू बता दो, कुकटपल्ली मार्ट की वैल्यू बता दो, तुम जो ओरिजिनल वैल्यू है वो बता दो पब्लिक को। और जो टोली चौकी, सिर्फ 3 की बात कर रहा हूँ मैं, जो 130 है वो तो बहुत दूर की बात है, सिर्फ 3 की बात कर रहा हूँ मैं। ये 3 प्रॉपर्टीज देखकर हमको पूरा दिल में इत्मीनान होता है, क्योंकि हीरा ग्रुप हेड ऑफिस की कई करोड़ की प्रॉपर्टी है, हीरा कुकटपल्ली मार्ट की कई करोड़ की प्रॉपर्टी है, और जो टोली चौकी की ज़मीन है वो कई करोड़ की प्रॉपर्टी है। ये चीज़ देखकर हमको जो है दिल में इत्मीनान होता है कि पॉन्जी स्कीम चलाने वाले ऐसे प्रॉपर्टीज़ नहीं बनाते। तो हमें क्यों कसम खाए हम?
हम हमारे जितने 99% लोग हैं उन सबको यकीन है, ये प्रॉपर्टीज़ देखे, ये चीज़ जब हम उनको सबको बताए, ये चीज़ देखने के बाद उनको इत्मीनान हुआ, हाँ भाई ये लेडी जो पॉन्जी स्कीम बोल के जो बदनाम कर रहे, ये लेडी अगर भागने वाली रहती है, ये जो है इनको लोगों को डुबाने का इनकी नीयत रहती, तो जो है ऐसे प्रॉपर्टीज़ नहीं बनाते थे। जो गोल्डन प्रॉपर्टीज़ है जो आज की वैल्यू कई करोड़ में जाती, सिर्फ 3 प्रॉपर्टीज़ देख के हमें इत्मीनान हो जाता है। शहबाज, तुम जो है ये झूठे अफवाहें, झूठे जो है बट्टेबाजी के बातें छोड़ दो, जो है लोगों को हर तरीके से जो भड़काने की कोशिश कर रहे, हर वो चाल जो चल रहे तुम, इंशाल्लाह सबसे बड़ी चाल अल्लाह की चाल है। इंशाल्लाह जब अल्लाह ताला तुम्हारा जो है तुम्हारा वक्त आएगा तो जब पकड़ने का, इंशाल्लाह जब पकड़ लेंगे, और आखिरत में तो इंशाल्लाह तुम बहुत, यानी कि अल्लाह ही जानता तुम्हारे साथ क्या अंजाम होने वाला है। बहरहाल हम अल्लाह से ये दुआ करते हैं कि तुम्हें भी हिदायत मिल जाए और तुम्हारे जैसे जितने लोग जो है हीरा ग्रुप को बर्बाद करने के लिए जो काम कर रहे हैं उन सबको हिदायत मिल जाए। बस हम यही दुआ करते हैं, क्योंकि तुम भी उम्मत मोहम्मदिया है, हम भी उम्मत मोहम्मदिया है, इंसान से ही गलती होती है। बहरहाल आपसे, आप लोगों को, तमाम हीरा ग्रुप कस्टमर्स को ये बताना था कि ये जो है शहबाज हमेशा जो है मुझ पर हमेशा से एलिगेशंस लगाते गए, और आज जो है ये शहबाज और AY सईद का ये जवाब दिया मैं। आप लोग जो है अब आगे आपकी मर्ज़ी, आप लोग जो है किसको सच्चा समझते किसको झूठा समझते, आगे आप लोग समझ जाइए, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हीरा ग्रुप की एक मेंबर, मैं आज तमाम हीरा ग्रुप फैमिली मेंबर्स को बता देना चाहती हूँ कि हमारे ऊपर जो आज आजमाइश का दौर आया है बहुत जल्दी इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगा। इत्मीनान रखे, सब्र बनाए रखे, और दुश्मनाने हीरा को ये मैं बता देती हूँ कि आज काबे के सामने में पाक ज़मीन पे खड़े रह के ये बता रही हूँ कि जैसा हम मुझ पे इल्ज़ाम लगाया जाता है कि हम पैसे दे के ये कर रहे, वीडियो बना रहे, तो मैं इस पाक ज़मीन के पार और काबे के सामने बोल रही हूँ, हमें कोई शक्ल में कुछ 1 रुपया मिला नहीं। हर चीज़ हमारे लिए हराम हो जाए, वो कोई भी चाहे शक्ल में हो। सिर्फ़ और सिर्फ हम तमाम हीरा ग्रुप फैमिली मेम्बर्स को कुछ अच्छी न्यूज़ पहुंचाई जाए, इसीलिए ये काम कर रहे हैं। और इसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सपोर्टर्स हैं और